श्री रामचरितमानस के अयोध्या कांड की रचना प्रारंभ करते हुए गोस्वामी तुलसीदास ने श्री शंकर तथा रघुवंश भूषण श्री रामचंद्र की स्तुति के पश्चात गुरु कमलों की वंदना की है। श्री राम सहित सभी दशरथ कुमार विवाह करके अयोध्या आ चुके हैं, जहां नित्य नए मंगल हो रहे हैं, आनंद के बधावे बज रहे हैं। अयोध्या नगरी का रूप कभी उस चौदहों लोक रूपी पर्वत की तरह दिखाई देता है, जिस पर पुण्य रूपी मेघ सुख रूपी जल बरसा रहे हैं, तो कभी उस सागर की भांति जिसमें रिद्धि सिद्धि और संपत्ति रूपी सुहावनी नदियों का जल उमड़ घुमड़ कर आ मिलता है। सबकी अभिलाषा है कि राजा श्री राम को युवराज पद दे दें। एक दिन दर्पण में अपनी छवि देख राजा दशरथ अपने मुकुट को सीधा कर रहे थे कि कानों के पास के केश सफेद दिखे, मानो बुढ़ापा उपदेश कर रहा हो कि ज्येष्ठ पुत्र को युवराज पद देकर उन्हें अपना जन्म और जीवन सफल कर लेना चाहिए। अतः एक दिन शुभ समय देखकर हर्षित मन से उन्होंने गुरु वशिष्ठ को अपना विचार जा सुनाया। रिद्धि सिद्धि संपत्ति नदी सुहाई, उमगी अवध अम्बुधि कमाई, मणिगणपुर नर नारी सुजाति, सुचि अमोल सुंदर सब भांति। कहीं न जाई कछु नगर विभूति, जन्म तनिय विरंचि कर दूती, सब विधि सब पुर लोग सुखारी, रामचंद मुख चंदु निहारी, मुदित मातु सब सखी सहेली, फलित विरोपि मनोरथ बेली, राम रूप गुण सीलु सुभाओ, प्रमुदित होई देखि सुनि राओ, सबके ओर अभिलाष अस कहहि मनाई महेश, आप अछत युवराज पद राम ही देव धरेसु। एक समय सब सहित समाजा, राजसभा रघुराजु विराजा, सकल सुकृत मूरति नर नाहू, राम सुजसु सुनियति ही उठाहू,
समीप सब रही कृपा भिलाखी, लोकप करही प्रीति रूप राखी। त्रिभुवन तीन काल जग माही, भूरि भाग दशरथ सम नाही। मंगल मूल राम सुत जासु, जो कछु कही अथोर सब तासु। राय सुभाय मुकुर कर दीना, बदनु बिलोकी मुकुट सब दीना। श्रवण समीप भये सित केसा, मनहु जरठ बनु अस उपदेसा। नृप जुबराजु राम कहु देवु, जीवन जनम लाहु बिन लेवु। यह विचारुर आनि नृप, सुदिन सुअवसरु पाई। प्रेम पुलकित न मुदित मन, गुरहि सुनायउ जाई। विधि सब लायक, सेवक सचिव सकल पुरवासी। जे हमारे हरि मित्र उदासी, सब ही राम प्रिय जे ही विधि मोही। प्रभु आशीष जनु तनु धरि सोही। विप्र सहित परिवार गोसाई, करही छोह सब रोरी नाई। जे गुर चरण रेणु सिर धर, जनु सकल विभव बस करही। मुहि समय अनुभयउ न दूजे, सब पायउ रज पावनि पूजे। अब अभिलाषु एक मन मोरे, पूजी नाथ अनुग्रह तोरे। मुनि प्रसन्न लखि सहज सनेहु, कहेउ नरेश रजाय सुदेहु।